दोस्तों ये केकड़ा अपने आप को मिट्टी के अंदर कुछ इस तरह से छुपा रहा है जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अगली क्लिप में दोस्तों लगता है पृथ्वी गोल गोल चक्कर लगाकर थक चुकी है, जिससे उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा है। इस क्लिप में दोस्तों चींटियां अपने घर से छत की ओर एक के ऊपर एक चढ़कर एक ब्रिज बना लेती है जो दिखने में बहुत खूबसूरत लगता है। अगली क्लिप में दोस्तों ये मछली समुद्र के अंदर रेत में खुद को कुछ इस तरह से छुपा लेती है और शिकार के लिए तैयार हो जाती है। अगली क्लिप दोस्तों बहुत ही मजेदार होने वाली है, मगर उससे पहले आप ए और बी में से किसे चुनेंगे? वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लव यू मां जरूर लिखें। दोस्तों हजारों की संख्या में पक्षी आसमान में कुछ इस तरह से उड़ते हैं, जिसे देखकर पक्षी राजन अक्षय कुमार की याद आ जाती है। दोस्तों इस वीडियो को देखकर अक्षय कुमार की कौन सी मूवी का नाम याद आता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं।